Good morning, everybody. We will start our lecture after 2 minutes so that everybody can join, right? So hello and good morning, everybody. Once again, so today we are here for learning the construction technology subject, and what we have learned in the previous lecture, that is, we have discussed about the construction sequence for other structures, such as you can say the multi-story building, bridge, and other temporary structures. So meanwhile, I am scrolling that PPT to you. If you have any kind of doubt, okay, so you can ask me, right? So right now I am presenting a screen with you. So that you can just have a brief overview what we have learned in the previous lectures, right? So think it is visible to you right now in the PDF format, so you can easily understand what we have learned in the previous lectures, right? So we are at the temporary structures, and I am just passing through a brief overview so that you can recall the previous lecture what we have learned, right? And let us try to
understand what we have learned. Okay. So, yes. So what we have learned is the temporary structures. We have basically three types of the temporary structures, as you can see on your screen: scaffolding, soaring, and underpinning, right? So this is the temporary structure to provide certain kind of the safety to manpower, material, and equipments, okay, during the construction. So you can see here, this is the scaffolding image, so that you can recall. Okay, many of you have seen this kind of scaffolding structures are there to paint the exterior walls of the multi-story building, to fitting the glass, window glass, to fit the ACs and etc. things. So scaffolding required. It is considered is as a temporary structure. You can see that a single scaffolding and all of the relevant things. Okay, so this portion will be taken by the Pratik sir. Okay, but our concern is soaring. So these things we have learned. We have learned the different types of the soaring. Number one is the raking soaring, flying source, and dead source. So I have tell you at that time that you need to remember only figure. This is the technical description, right? So that you need not to require to remember right now, but you need to understand the concept. If load is coming from the left to right and it is pushing the wall outward direction, so you need to provide a support and inward direction. So that's why we are providing a temporary structure, okay, to hold this wall in a vertical position. So that is the raking source, right? Further, we can understand the second type of the soaring, a flying source. Why it is called flying source? Because it is in the air only. So you can see in the first type of the soar, only we need to support only one soar. ठीक है, इसमें क्या होता है कि आपको एक ही दीवार को सपोर्ट करना है रेकिंग सोर में. लेकिन अगर आपको दोनों ओर से दो सपोर्ट देने हो, तो इस तरह का आपको फ्लाइंग सोर्स देना पड़ेगा. तो ये आपकी दीवार है ब्रिक मेसनरी की, उसमें आपको होल बना के इस तरह से निडल टाइप की बीम इंसर्ट करनी पड़ेगी. उसके बाद आप जो है दोनों ओर प्लांक लगा दीजिए और इस तरह से सपोर्ट दे दीजिए के शेप में, राइट? दिस इज के शेप इज द बेस्ट शेप टू प्रोवाइड द सपोर्ट, एंड दिस एंगल इज 45 डिग्री, राइट? सो बोथ वे, ऑल ओवर फोर पॉइंट्स. सो के शेप इज द बेस्ट टू प्रोवाइड द सपोर्ट टू एनी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर. सो हियर यू कैन सी द के इज फॉर्मिंग इज हियर, के लाइकवाइज. अनदर वन इज इफ यू रिक्वायर मोर सेफ्टी एंड मोर लोड इज कमिंग, so you need to provide the two needles. Meanwhile, you can provide a structure like system. आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हमने ये जो है, ये दिस इज कॉल्ड द डबल फ्लाइंग सोर्स. ओके, हमने दो नीडल्स इस तरह से इंसर्ट की वॉल में, राइट? उसके बाद जो है हमने इस तरह का टेम्पररी स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर दिया. ठीक है, इसमें भी वापस से मैं आपको बता दूं कि इसमें सारे टेक्निकल वर्ड्स जो है यहाँ पे लिखा हुआ है, वो आपको याद रखने की जरूरत नहीं है. आपको सिर्फ ये जो फिगर का कॉन्सेप्ट है वो याद रखने की जरूरत है, राइट? मीनवाइल इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट यू कैन आस्क मी, राइट? कुलदीप दादल, नाउ इन दिस लेक्चर इफ यू आर नॉट रिस्पोंडिंग टू मी, आई विल सिंपली नॉट अलाउड इन ऑल लेक्चर्स फ्रॉम टुडे इटसेल्फ. आई विल आस्किंग कुलदीप दादल टू रिस्पोंड मी, अदरवाइज आई विल नॉट अलाउड to attend any lecture of mine from today onwards. See, simply what he is doing is, I think he is not in front of his mobile phone and in front of your screen. So I am removing it and I will not take attendance till he will not call me and he will not respond me, right? So I am removing it. Meanwhile, I will remove all other things which is who are not responding. Okay, all other students. So that is my concept, and I will simply write down over here that do not
attendance of. See what we have, what he has written. Just write down his number and just left the meeting. So this is not allowed, right? So do not check. So this is my point of view. If you have any kind of network issue, let me know. Otherwise, you must have to respond me if I ask a question, right? Kanchan Parmar. Okay, fine. Kunj, okay, na? So this is the double flying source, right? If you have any kind of doubt, you can ask me. Okay, this is the dead source, you can say. Jacks are provided and support is provided both side so that we can repair the wall below it, right? So this is a simple figure you need to remember, or you can easily remember by concept understanding, right? Now second point is underpinning. The name itself says that it is something underground, right? So pinning is nothing but you can consider this as a stapler pin. So under plus pin. So you need to construct a such kind of temporary structure which is under the ground and which can hold the particular thing, particular structure, so that the safety is not affected. So that underpinning method, you can see, you can exist, you can replace the existing foundation of a particular structure by using the PEEK method. Okay, by using the underpinning technique. So here you can see the complete structure is suspended at the below. What we have done, wall is there, we have inserted a needle and then we have applied a hydraulic jack to provide the support, the wall above the needle beam, right? And below portion is suspended. Now you can dig the pit and replace or modify the foundation एज पर योर रिक्वायरमेंट. सपोज आपने पहले घर बना दिया था, वो ग्राउंड प्लस टू है, ठीक है, ग्राउंड फ्लोर प्लस टू फ्लोर्स. अब आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी हो गई कि ग्राउंड प्लस मुझे फोर चाहिए, तो जो फाउंडेशन जी प्लस टू के लिए है वो फाउंडेशन जी प्लस फोर के लिए नहीं होता, ठीक है, उसकी साइज बढ़ानी पड़ेगी फाउंडेशन की. तो आप क्या कर सकते हैं, वहां पे अंडरपिनिंग टेक्निक यूज कर सकते हैं. और पीट मेथड में ऐसा ही होता है कि आपको ऊपर का जो स्ट्रक्चर है उसको सपोर्ट देना पड़ेगा और नीचे जो है आप एक गड्ढा खोद के वो फाउंडेशन के नीचे भी आप जा सकते हैं, राइट, और उसके हिसाब से आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं और मॉडिफाई कर सकते हैं. तो एक पीट मेथड हो गई, दूसरी है कि पाइल मेथड है. आपको अगर पीट नहीं बनाना है तो आप क्या कर सकते हैं, पाइल दोनों कर दीजिए और स्ट्रक्चर बन जाएगा और नीचे का जो फाउंडेशन है उसको आप रिपेयर कर सकते हो या फिर मॉडिफाई कर सकते हो, राइट. एंड अदर टेक्निक्स आर, यू कैन सी दैट सीमेंट ग्राउटिंग, केमिकल कंसोलिडेशन एंड फ्रीजिंग, बट दिस आर नॉट इम्पोर्टेंट टू यू. टू मेथड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट टू यू, पीट मेथड एंड पाइल मेथड, राइट. सो दिस थिंग वी हैव ऑलरेडी लर्न इन द प्रीवियस लेक्चर. सो इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट यू कैन आस्क मी, अदरवाइज आई विल आस्क फ्यू क्वेश्चन टू पर्टिकुलर स्टूडेंट एंड इफ ही फेल्स टू गिव मी द करेक्ट आंसर, it is there will be a punishment for you, right? So okay, now let us ask question. If you have any doubt you can ask me. Okay, Kevin Parmar. Yes, sir. Ah, tell me what is the difference between soaring and underpinning. Just a second, sir. Okay, I'm coming back to you. Just ready with your answer. Karan Kumar Chaudhary. हाँ सर, आप बताइए सोरिंग और अंडरपिनिंग में क्या डिफरेंस है? अंडर पिनिंग में सर यही अंतर है ना कि सर अगर हम लोग
टू फ्लोर बना लिए हैं और हम लोग चाहिए फोर फ्लोर, तो उसको सर सपोर्ट कुछ देकर हम लोग बना सकते हैं। अंडरपिनिंग बेसिकली किसके लिए होता है? तो सर फाइल नेम हाँ केविन, वेट ए मिनट, आई एम आस्किंग करण कुमार चौधरी। करण टेल मी, हाँ सर, अंडरपिनिंग स्ट्रक्चर इज यूज फॉर विच स्ट्रक्चर ऑफ ए पर्टिकुलर बिल्डिंग, विच कॉम्पोनेंट? अंडरपिनिंग पता है आपको? थोड़ा हिंदी, हाँ तो हिंदी में ही बताया ना मैंने आपको कि अंडरपिनिंग जो है, ठीक है, वो बिल्डिंग के किस कंपोनेंट के लिए यूज होता है? अगर नहीं पता है, हाँ नहीं पता है तो ना बोल दीजिए, तो हम आगे बढ़ते हैं। हाँ सर, नहीं सर, हाँ तो अब आप जो है, मैं आपको एक वर्क देता हूँ, वो आपको करके लाना है, राइट? करण कुमार चौधरी, आपको मुझे 20 अक्टूबर से पहले कितने टाइम लिख लीजिए आप, करण हाँ सर, कुमार चौधरी, आपको ये जो पीपीटी है ना मॉड्यूल नंबर 6 वाली, ई कंटेन में अवेलेबल है, ठीक है, वो पूरी की पूरी पीपीटी जो है आपको मुझे लिख के सबमिट करनी है बिफोर 20 अक्टूबर, ओके सर, राइट? यस सर, आपको पता चलेगा कि ये प्रॉब्लम कहाँ पे है, राइट? ओके सर, ओके नाउ यस, वो इस सेकंड केविन परमार, यस सर, ओला માં છે ને જે આપણે એક જ ટાઈપ નો એટલે તમે કીધું છે કે ટાઈપ નો ઈ નોર્મલ હોય અને ઓલા માં છે ને ડબલ બનાવેલા હોય, ઓ લોકો ને કન્સિડર કરવું મારે આપણે 150 ને સર સોરિંગ એટલે શું? પેલા તો સોરિંગ, વોટ ડુ યુ મીન બાય સોર? ગુજરાતી માં કયો તો ચાલશે, હા અંડરપિનિંગ એટલે શું કેવિન પરમાર? અંડરપિનિંગ એટલે કે જે આપણે ઓલું બે ફ્લોર બનાવતા હોય, બનાવ્યા હોય અને પછી ચાર ફ્લોર બનાવવા હોય, તો આપણે બે ફ્લોર ની રીતે તે આપણે ચાર ફ્લોર નું ઓલું કન્સ્ટ્રક્શન કરીને અંદર બનાવીએ. નહીં પણ અંડરપિનિંગ કઈ જગ્યાએ યુઝ થાય? અબાઉ ધ ગ્રાઉન્ડ લેવલ કે બિલો ધ ગ્રાઉન્ડ લેવલ? બિલો ધ ગ્રાઉન્ડ લેવલ છે. ઓકે ફાઇન, ધેન દીપક કુમાર ચૌધરી, યસ સર, આપ બતાઈએ મુજે ટેમ્પરરી સ્ટ્રક્ચર કા મતલબ ક્યા હોતા હે? सर टेम्पररी स्ट्रक्चर वो स्ट्रक्चर है जो सर हम लोग कोई काम करने के बाद उसे निकाल देते हैं, उसका उपयोग भी नहीं रहता है, जैसे कि सेटरिंग सर. ओके यस सर, सेटरिंग सर कॉलम खड़ा करने के लिए सर, उस जो सेटरिंग करते हैं उसे कॉलम खड़ा हो जाने के बाद उसे निकाल देते हैं, वो टेम्पररी स्ट्रक्चर बोलते हैं. ओके फाइन, अंकित कुमार मिश्रा, यस सर, आप बताइए मुझे अंडरपिनिंग जो है टेक्निक वो बिल्डिंग के कौन से कंपोनेंट के लिए यूज होती है? चलिए आपको पता है तो हाँ बोल दीजिए, वरना हम आगे बढ़ते हैं। नहीं पता आपको, ठीक है, आप भी एक काम कीजिएगा, है ना, जो भी मैंने, हाँ बताइए, अंकित कुमार रिस्पोंड मी, यस सर, हाँ बताइए आपको पता है कि नहीं? नहीं सर, भूल रहे हैं थोड़ा सा. हाँ ये आप है ना, आप भी एक काम कीजिए अंकित कुमार मिश्रा, आप भी जो ये मॉड्यूल नंबर 6 है ना, ये आपको पूरा लिखना है पीपीटी में से अपनी बुक में और मुझे सबमिट करना है बिफोर 20th ऑफ अक्टूबर, राइट? ओके ओके,
क्योंकि आपको लिखे बिना तो कुछ समझ में आता ही नहीं है, राइट? तो ये प्रॉब्लम कहाँ पे आप मुझे बताएं, मैं जब पूछता हूँ कि आपको कोई डाउट है तो आप पूछते क्यों नहीं हो? ठीक है, फिर दीपक कुमार चौधरी, चलो आज तो है ना बात कर लेते हैं। दीपक कुमार चौधरी, आप लेक्चर में क्यों नहीं आते? सर लेक्चर में तो रहते हैं सर। हर रोज आते हो? यस सर। कितने परसेंट अटेंडेंस है? 100% सर। 100% अटेंडेंस है? यस सर। ओके, आई विल वेरीफाई दैट, आई विल वेरीफाई दैट। यस ओके, सर। आप मुझे बताइए सोरिंग कितने टाइप्स के होते हैं, क्योंकि यही मैं पूछने वाला हूँ एमसीक्यूज में। चलो बताओ दीपक कुमार। थ्री टाइप्स के। थ्री हाँ, टाइप्स कौन से कौन से? सर, ये तो नाम भूल रहे हैं सर अभी तो। सर बता आ सकते हैं देख के कि बताओ, अपने लिख देख के बताओ अपने नोटबुक में से। सर अभी नोटबुक में लिखे नहीं है सर। हाँ यही तो प्रॉब्लम है, तो आप लिख दीजिएगा, राइट? यस सर। ये 100% अटेंडेंस का कोई मतलब नहीं रहता आपका। यस सर लिख लिया। दीपक कुमार चौधरी, यस आपको भी लिखना है। ओके सर। ये मैं क्यों दे रहा हूं, आपको कुछ पता ही नहीं है क्या हो रहा है, राइट? यस सर। ओके सर चलो। हाँ सर करण। हाँ सर, आपके व्हाट्सएप अभी क्या करना है या गूगल करा सर? नहीं, आप मुझे जैसे हो जाए मुझे फोन कर देना, व्हाट्सएप पे सेंड करना, ठीक है? सेंड कर दीजिए, ओके सर। ओके सर। राइट? और ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि 20th of October से पहले मुझे सबमिट कर दे, अदरवाइज क्या होगा कि ये तो मेरे माइंड में है और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, रिमाइंड करके। जब मार्क्स सेंड करने की बारी आएगी तो मार्क्स मैं आपके काट लूंगा इसमें से, ठीक है? सपोज आपको 30 में से 20 मार्क्स आए तो 20 का मैं 12 कर दूंगा सीधा, या फिर 10 कर दूंगा तो फेल हो जाओगे, ठीक है? ओके सर। हाँ, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और अगर देखिए, एक वन चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि आपको कहीं डाउट है तो आप मुझे तुरंत पूछ लीजिए, अदरवाइज व्हाट विल हैपन, आई एम कंसिडरिंग दैट यू आर लर्निंग एंड यू आर गेटिंग ऑल द पॉइंट्स, बट हाउ एवर इफ यू आर नॉट गेटिंग द पॉइंट टेल मी, सो आई कैन एक्सप्लेन इन द सिंपलेस्ट मैनर। हाउ एवर आई एम ऑल्सो एक्सप्लेनिंग इन द सिंपलेस्ट मैनर बट मोर सिंपलर वे, राइट? सो दैट इज माई पॉइंट। इफ यू आर हियर फॉर 1 आवर, एटलीस्ट यू गेट सम इम्पोर्टेंट लर्निंग लेसन फ्रॉम द कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी सब्जेक्ट, राइट? विच इज यूजफुल टू इन द वेरी फ्यूचर, नियर बाई फ्यूचर एज वेल, एंड इट विल हेल्प यू इन इंटरव्यू एंड ऑल द गवर्नमेंट एग्जाम्स ऑल्सो। ओके, सो इफ यू आर स्पेंडिंग 1 आवर टू ए पर्टिक्युलर थिंग, यू आर गेटिंग सम, यू मस्ट हैव टू लर्न समथिंग और फ्यू पॉइंट्स, राइट? इट इज लाइक दैट, जैसे आप मूवी सिनेमा में जाते हैं, ठीक है, 2 घंटे का आपने मूवी का पूरे पूरा डायलॉग याद रह जाता है, तो मीन वाइल एटलीस्ट यहाँ पे मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि 2 घंटे का पूरे पूरा डायलॉग याद रखो, लेकिन आपको जो है एटलीस्ट 10 मिनट तो आप समराइज कर सके, इतना तो आपको आना चाहिए, ठीक है? एटलीस्ट 10 पॉइंट्स तो आपको आने चाहिए, तो दैट इज माई कंसर्न। नाउ लेट अस गो बैक टू द आवर 7th मॉड्यूल, विच इज एडवांस कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट्स। ओके, आई होप दिस इज विजिबल टू यू ऑन योर स्क्रीन। ओके, डिस्क्लेमर इज नॉट फॉर यू, डिस्क्लेमर is for those people who are copying our content, right? So let us, we are going to learn the module number 7. If you have any kind of doubt, just feel free to ask me, otherwise loss is yours. Nuksan tamne chhe jo tame question nahi puchta. Ha સર, હું લાસ્ટ લેક્ચર માં નહોતો ને તો હું મોડ્યુલ ગોઈ તું મેં, પણ મને એલું પોર્ટલ માં કઈ મળ્યું નહીં મટીરિયલ ટૂંકમાં, તો એક તમે ચેક કરી લેજો ને કે તે. હા, મેં તો ભાઈ ચેક કરેલું છે, તમારે ચેક કરવાની જરૂર છે, રાઈટ? સર મેં ચેક કરીને જ પૂછ્યું. જસ્ટ અ મિનિટ, આપણે ચેક કરી લઈએ. હા, લોગ ઇન કરીને જો તમારી સ્ક્રીન સામે દેખાય છે ને, રાઈટ? તમને બતાવી દઈએ આપણે કે બધી વસ્તુ ઓલરેડી ત્યાં છે જ, પણ ઈ કન્ટેન્ટ માં આપણે જઈએ, દેખાય છે ને સ્ક્રીન તમને, રાઈટ? કન્સ્ટ્રક્શન ટેકનોલોજી સબ્જેક્ટ સેમેસ્ટર 3 વ્યૂ મોડ્યુલ 5th અને મોડ્યુલ 6 આ રહ્યા, બંને રહ્યા છે. 28th ઓફ ઓગસ્ટ 2022 ના રોજ અપલોડ કરેલા છે.
છે બધી વસ્તુ છે તમે જો ઈ બુક છે This is book for the construction technology subject. So any topic is not missing on the your e-module. કદાચ lecture notes માં જે છે એ તમને PPT maybe એવું બની શકે જો કે હું lecture બનાવું ત્યારે જ તમને અપલોડ કરી દઉં છું. છે બને 5th અને 6th આજે 7મું ચલાવવાના છીએ. તો 5th અને 6th બંને છે ઓલરેડી. હા એવું બની શકે કે છેલ્લા lecture નું edit ના થયું હોય તો હું પછી edit કરીને એમાં એડ કરી દઉં બટ You have a e-book એટલે સર એમાં થયું એવું જ કે તમે અત્યારે ક્વેશ્ચન પૂછ્યા ને ઈ મને એમાં નો મળ્યા એમ કે એટલે મેં કીધું કે આ કે મિસિંગ થાય છે કે મારું કાં એટલે મેં કીધું સર ને પૂછી જોઉં એમ ઓકે ફાઇન ઓકે અને સેકન્ડ પોઈન્ટ ઈ છે કે વી હેવ એ ઈ-બુક ઓવર હિયર યુ કેન સી સો ઇફ ઇફ યોર ટોપિક ઇઝ મિસિંગ ઓવર ધેર ઇન કેસ ઓફ લેક્ચર નોટ યુ કેન રિફર ફ્રોમ ધીસ બુક ધીસ ઇઝ વેરી યુઝફુલ રેફરન્સ બુક ફોર યુ ઓકે So you can refer from that also. You can see the videos is also there, I think, a website. Okay, so that is the case. So you can refer from the ebook also, right? Meanwhile, you can check it out for surveying also. In case of surveying, I also uploaded ebook. So books are available in both modules. So ऐसा तो आप कह ही नहीं सकते कि सर आपने अपलोड नहीं किया है, हैं? ई बुक में है आप देख सकते हो आपको सिर्फ वर्कआउट करने की जरूरत है ठीक है सो एवरीथिंग इज देयर ऑन ई कंटेंट ओके यू कैन चेक इट आउट राइट 2, 3, 1, 2, 3 तीनों के तीनों मॉड्यूल यहाँ पे है ठीक है लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है आपको पढ़ना ऐसा पड़ेगा इसमें जो मैं स्पेस लगाता हूँ ना वो इसमें रिमूव हो जाती है अपलोड के टाइम ठीक है तो इसमें ऐसा होता है कि वन लिखा है उसके बाद स्पेस है एक्चुअली बट लेकिन ये कंबाइन कर देता है वन सर्वेइंग ऑनलाइन लेक्चर ठीक है आपको इस तरह से पढ़ना पड़ेगा Three surveying module three, right? So that is the case. बाकी सारी चीजें जो आपको ई कंटेंट में ऑलरेडी अवेलेबल है ठीक है वो उसमें से भी आप रिफर कर सकते हो बट अवर मेन कंसर्न इज यू कैन सी मॉड्यूल नंबर 7 इज देयर एडवांस कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट नाउ वी हैड ऑलरेडी टॉक अबाउट द कंस्ट्रक्शन सीक्वेंस फॉर द रेसिडेंशियल बिल्डिंग मल्टी स्टोरी बिल्डिंग ब्रिज एंड टेम्पररी स्ट्रक्चर बट दिस All construction are not possible without a construction equipment, right? अगर आपके पास कोई equipment ही नहीं है तो आप construction कैसे करोगे अब आप दो भाग में divide कर दीजिए एक ancient time ले लीजिए जब जो है multi-story building यानी कि heavy structure बनाने के लिए कितने दिन लगते थे without equipment, ठीक है तो जो है उसको आप कंपेयर कीजिए करंट सिचुएशन के साथ कि हमारे पास अब जो है एडवांस कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट्स अवेलेबल है तो उसकी मदद से हम कितना फास्ट कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं राइट सो हम सबसे पहले यूनिट नंबर 7 देखेंगे उसका नाम है एडवांस कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट्स यहाँ पे तीन चीजें लिखी हुई है राइट आपका इक्विपमेंट तो है ही लेकिन वो क्या है कौन सा है कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट है ठीक है और कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट का एडवांस लेवल है अपग्रेडेड लेवल है ठीक है तो इस तरह से आपको याद रख सकते हैं उसको डिवाइड कर सकते हैं वर्ड को उसके बाद हम जो है आरएमसी प्लान ओके मैं फुल फॉर्म पूछूंगा आरएमसी का तो आपको ऐसा लिखना है कि रेडी मिक्स कॉन्क्रीट प्लांट यहाँ पे राजकोट म्युनिसिपल कॉरपोरेशन नहीं लिखना है राइट बिकॉज फॉर द राजकोट म्युनिसिपल कॉरपोरेशन आरएमसी इज डिफरेंट थिंग ओके कंप्लीट बॉडी But while when we are talking about the construction field, RMC is our plant, right? So that is the case. RMC plant, then ki ready mix concrete plant. उसके बाद जो है आपने देखा ही होगा RMC plant. कितने लोगों ने देखा है RMC plant? Just mention yes in the chat box. RMC plant आपने देखा है? कितने लोगों ने देखा है? Okay. अनुज प्रसिद्ध जैसे मैं आपको इमेज दिखाऊंगा तो आपके सभी के आंसर यस में आएंगे ठीक है मैं आपको एक इमेज दिखा देता हूं आरएमसी प्लान ये आप विजिट करने गए थे है कि नहीं ये प्लांट्स अच्छा देखा है आपने राइट यस सर
तो ये जो है वो आरएमसी प्लांट का मतलब एक आउटपुट लेके जा रहे हैं, ठीक है। ये रेडीमिक्स मिक्सचर है, रेडीमिक्स मिक्सचर है, ठीक है। उसमें जो है आरएमसी प्लांट जो है उसका एक एक कंपोनेंट है। तो इसके अंदर क्या रहता है, कंक्रीट रहता है, ठीक है। तो ये क्या करता है कि रेडीमिक्स कंक्रीट प्लांट से ये जो ट्रक है वो मिक्स को सप्लाई करेगा एग्जिस्टिंग साइट पे, ठीक है, डेस्टिनेशन साइट पे, कंस्ट्रक्शन साइट पे। तो ये कहाँ किस तरह से मिक्स होता है, उसकी प्रोसीजर क्या रहती है, ठीक है। और आप जब ऑब्जर्व करोगे तो ये ट्रक जो है वो रोटेट होता है यहाँ पे इस तरह से हल्का हल्का, ठीक है, रोटेशन में होता है, ताकि जो है वो मिक्स जब तक साइट पे पहुंचे वो पूरी तरह से मिक्स हो जाए, ठीक है। तो इसका हम पहले एक वीडियो देख लेते हैं, उसके बाद जो है हम आरएमसी प्लांट सीखेंगे, राइट। तो ये लेआउट समझने के लिए, ये रेडीमिक्स कंक्रीट प्लांट का लेआउट समझने के लिए हम क्या करेंगे, एक वीडियो देखते हैं, ताकि जो है आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो वीडियो जो है उसमें वॉल्यूम का कोई इम्पोर्टेंस नहीं है, ठीक है। ये वीडियो देखने के बाद मैं आपको समरी पूछूंगा, ठीक है। अगर आपको वॉल्यूम नहीं आता है तो भी कोई इश्यू नहीं है, और आता है तो वेल एंड गुड, राइट। सो आई होप दिस इज विजिबल टू यू। यस सर। ओके फाइन। So, just watch this video and you can get the idea. What is the ready-mix concrete plant? ये सभी अलग अलग कंपोनेंट्स है रेडीमिक्स कंक्रीट प्लांट्स के, ठीक है, वो हम डिटेल में देखेंगे। तो सबसे पहले क्या क्या करते हैं कि इक्विपमेंट की मदद से, ठीक है, जो है हमें मटेरियल है उसको मिक्सचर के लिए, कंक्रीट मिक्स के लिए हमें क्या चाहिए, सबसे पहले सीमेंट चाहिए। तो हमने ये क्या करे कि अभी जो है सीमेंट फिल कर रहे हैं सिलो में। दिस इज योर कंट्रोल केबिन, ठीक है। अब जो है ये सीमेंट कहां पे सप्लाई होगा, आप देख सकते हैं ऊपर जा रहा है सिलोज में, बिग सिलो है वहां पे सीमेंट जो है हम ऐड कर देते हैं, राइट। उसके बाद अब जो है एग्रीगेट की बारी, अलग अलग साइज के एग्रीगेट जो है वो हम, ऐसा आपने देखा होगा विजिट करने गए थे हम, ठीक है, अलग अलग साइज के एग्रीगेट को हमें अलग अलग जो बकेट है उसमें लेना है, उसको हूपर्स भी कहेंगे, ठीक है। सेंड आ गई, क्योंकि हमें कंक्रीट मिक्स बनाना है तो सबसे पहले चाहिए सीमेंट, वाटर, फाइन एग्रीगेट, कोर्स एग्रीगेट, एंड इफ रिक्वायर्ड एक सर्टेन काइंड ऑफ द केमिकल एडमिक्सचर्स, ठीक है। तो अब रिक्वायर्ड क्वांटिटी में हम कंट्रोल केबिन से हम रिक्वायर क्वांटिटी में एग्रीगेट ऐड करेंगे, इस तरह से मूवमेंट होती है, राइट। एग्रीगेट जो है सप्लाई जो होते हैं वो सर्कुलर शेप में ऊपर जाते हैं और वहां पे फिल किया जाता है। बिटुमिन इज ऑल्सो देयर, यू कैन से समटाइम्स इफ इट इज रिक्वायर्ड, वाटर इज देयर। When we are talking about the hot mix plant, bitumen is there instead of water, right? So it should be supplied by the admixture is there. This is the admixture, water admixture is there. It is added in the sufficient quantity to the water. Then it is time for the aggregate supply. You can see the from the control cabin we can supply the ingredient of the concrete mix as per your requirement. Let us say 1 gem, 2 gem, 3. You can maintain the ratio by the control cabin, and it is supplied to a particular hopper, and it is transported
to a particular destination point by hoisting cable, and it is mixed in the plug mill. This is the plug mill. आप देख रहे हैं यहाँ पे जो घूम रहा है, this is the plug mill. ऐसे मिक्स होता है, right? Then you can see the RMC truck is there. Sir, a plug mill में के green color नो add के इधर तो इसे हुआ तू? एक मिनट, क्या चे? हाँ जो आप भूंगरा माथी जाए हुए तो नहीं. Admixture. See, when we are working in the very big project, we required a workability at the site. Okay, ताकि जो है आप जब ट्रांसपोर्ट करते हो, ठीक है, आपके इस प्लांट से आप जो रिक्वायर्ड साइट पे आप ट्रांसपोर्ट करते हो, तब आप कंक्रीट जम ना जाए, आपका कंक्रीट जो है वो स्ट्रेंथ गेन ना कर ले, उसके लिए हमें एडमिक्सचर ऐड करना पड़ता है. ठीक है, आप देख सकते हैं. तो एडमिक्सचर क्या करता है कि वाटर सीमेंट रेशियो जो है वो मेंटेन करेगा. मान लीजिए जब आप प्लांट से निकले हो तब वाटर सीमेंट रेशियो जो है सपोज 0.53 है, लेकिन आपको साइट पे चाहिए 0.54 चाहिए या 0.55 चाहिए, तब आप क्या करेंगे, उसमें एडमिक्सचर ऐड करेंगे ताकि जो है वो कंक्रीट मिक्स जो है जमे नहीं और उसकी स्ट्रेंथ गेन ना कर पाए थ्रू आउट द ट्रांसपोर्टेशन पीरियड. तो प्लांट पे आप जब आपने मिक्स बनाया तब आपका कितना था वाटर सीमेंट रेशियो, लेट अस से 0.50, लेकिन आपको साइट पे चाहिए 0.55 क्योंकि हमें वो कंक्रीट पंप भी करना है ऊपर तक पहुंचाने के लिए. तो हम क्या करेंगे, उसमें एक ऐड कर देंगे एडमिक्सचर. ठीक है, ये दिस इज एडमिक्सचर, यू कैन कंसीडर. मतलब सर पानी होए के अलग टाइप में आ गए जो लिक्विड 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 ओनली. ओके, लिक्विड. सो दैट इज द केस. And ultimate thing is, you can fill with the RMC. See, you can say this is in the rotation, so that mixing is ongoing throughout the transportation period, right? ताकि जो है आपका कंक्रीट जम ना जाए. Otherwise, what will happen? आप आधे रस्ते तक पहुंचोगे तो इस ट्रक में से कंक्रीट को निकालना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी उसने स्ट्रेंथ गेन कर ली है, तो ट्रक में से हम नहीं निकाल पाएंगे, right? So this is the complete layout of a ready mix concrete plant. Okay, अगर इसमें कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हैं. हम अगर प्लान देखें उसका तब आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली क्या हुआ था. अब आपके माइंड में जो है कि अलग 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 जो है कॉम्पोनेंट माइंड में है लेकिन उसका नाम आपको पता नहीं है. तो दिस इज द लेआउट फॉर द प्लांट. लेआउट में क्या होता है कि अलग अलग कंपोनेंट को अलग अलग तरीके से मिक्स किया जाता है ताकि जो है हमें एक प्रॉपर कंक्रीट मिक्स मिले. तो ये जो हमारे थे वो सिलोज थे 1, 2, 3, राइट? ठीक है, तो हमने क्या किया कि पहले सिलो में सीमेंट ऐड किया, राइट? देन ये हुपर्स थे, तो हुपर्स में क्या किया कि सैंड, ठीक है, 20 mm साइज के एग्रीगेट, 10 mm साइज के एग्रीगेट रिक्वायर क्वांटिटी में हमने कलेक्ट किए हुपर्स में, और वो जो हुपर है वो ट्रांसपोर्ट करेगा, कन्वे करेगा दैट मिक्स. एग्रीगेट वाला जो मिक्स है 1:2:3, सपोज हमारा रेशियो है 1:2:3, ठीक है, तो 1 सीमेंट यहाँ से ऐड करेंगे मिक्सचर में, फिर 2 एग्रीगेट, सेकंड पोर्शन ऑफ द एग्रीगेट एंड सिलो. दिस इज फॉर वाटर एंड एडमिक्सचर, राइट? सो दैट मिक्स विल बी देयर इन द पग मिल, okay, in the silos, and sometimes pumps are required to transport the admixture and to the mixture, so that is a pump is there, right? So in brief, what you need to remember in this layout plan, I'm sir, just getting sir, Yamuna send ma kai alag aave evu nahi, so alag alag vastu je che tame tamara location pramane tame lai sako. ઓકે, યમુના સેન્ડ છે, ધેટ ઇઝ ત્યાં લોકલાઇટનું જે છે એ તો તમે યુઝ કરો. તો આપણે જે છે એ રીતે નામ છે. ઓકે ઓકે, મેં કીધું કે યુનિવર્સલ નામ છે કે શું? નહીં નહીં, આપણે જે છે એ મોટાભાગના સૌરાષ્ટ્ર રીજનની અંદર અથવા તો વડોદરાની આસપાસના વિસ્તારની અંદર સેવાલિયાથી સેન્ડ આવે છે. સેવાલિયા ઇટ્સ અ લોકેશન, સો ધેટ ઇઝ ધ સોર્સ ઓફ સેન્ડ. વેરી ગુડ ક્વોલિટી સેન્ડ ઇઝ અવેલેબલ ઇન ધ સેવાલિયા, સો ધેટ
Sevelia sand is used in our RMC plants. Okay, so this is for kind information. This is a sand collected from the Yamuna River bank, nothing else. So in brief, आपको क्या करना है कि अलग अलग जो आपके इंग्रेडिएंट्स है वो एक मिक्सचर में मिक्स करवाने हैं, और वो जो मिक्स होने के बाद किसी एक ट्रक की मदद से आपको रिक्वायर्ड साइट पे ले जाना है. तो मिक्सचर में कौन सी चीज आएंगी? सबसे पहले तो 10 mm एग्रीगेट, 20 mm एग्रीगेट एंड सैंड, राइट. इसके बाद सीमेंट, फिर वॉटर एंड एडमिक्सचर इफ रिक्वायर्ड. ठीक है, तो अलग अलग सिलोज में आपने सप्लाई कर दिया मिक्सचर में. समटाइम्स पंप इज ऑल्सो देर. पंप किसके लिए होता है कि पंप जो है हमें वॉटर इस मिक्सचर में पहुंचाना है, एडमिक्सचर इस मिक्सचर में पहुंचाना है, तो पंप इज रिक्वायर्ड. सो दिस इज द हार्ड पार्ट ऑफ द आरएमसी प्लांट, राइट. सो अदर थिंग्स आर वेरी कॉमन टू यू. आप देख सकते हैं कि क्वालिटी इज मेंटेन, स्टोरिंग एंड कंट्रोल केबिन. टिकट इज नथिंग बट दट इज योर कंट्रोल केबिन, यू कैन से. So this is a complete part of a control cabin, you can say, okay. And maintenance and repair is there at the backward side. Truck, what is there? Truck washing, cleaning purpose. A waiting area. कितनी amount में हो गया है? ठीक है, वो waiting area है और entry. तो इस तरह से आपका एक plant का layout होता है. आपको ये जो है आपकी नोटबुक में जो है वो ड्रॉ करना है, लेकिन उससे पहले आपको ये यूज समझ लेते हैं. ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि रेडीमिक्स कंक्रीट प्लांट कहाँ कहाँ यूज होता है? तो सबसे पहले इट इज यूज इन द कंस्ट्रक्शन ऑफ द ब्रिज एंड डैम, राइट. तो अगर आपको ब्रिज का कंस्ट्रक्शन करना है, अगर आपको डैम का कंस्ट्रक्शन करना है, या फिर किसी भी मल्टी स्टोरी बिल्डिंग या फिर मेगा लेवल का जो प्रोजेक्ट है उसमें जो है हम ये आरएमसी जो है प्लांट का यूज करते हैं. ठीक है, कई बार क्या होता है कि जिस साइट पे आप काम करते हो, जिस साइट पे आप वर्क करते हैं, वहीं पे ही आरएमसी प्लांट लगाना पड़ता है, ओके, टू अवॉइड द ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट. ओके, सेकंड, इट इज यूज्ड इन द कंस्ट्रक्शन ओवरहेड रोड, राइट, अ पोल्स एंड मल्टी स्टोरी बिल्डिंग. पोल्स इज नथिंग बट दैट इज योर ब्रिज. So multi-story building, right? Road construction, bridge construction, dam construction. It can be directly used at the construction site. As I mentioned earlier, आप जो है कि transportation की cost avoid करना चाहते हैं, तब आप RMC plant जो है वो setup वहां पे कर सकते हैं. लेकिन आपको एक चीज ध्यान में रखनी होगी, दो चीज compare करनी पड़ेगी. अगर आप RMC plant already setup है आपका दूसरी जगह पे, वहां से लेके आपकी साइट तक का जो टोटल कॉस्ट होता है ट्रांसपोर्टेशन का, दैट इज नंबर वन. और अगर आप ट्रांसपोर्टेशन ना करें और साइट पे ही प्लांट एग्जीक्यूट करवा दें, तो उसका कॉस्ट, वो दोनों का कॉस्ट कंपेयर करके आप ये डिसाइड करेंगे कि हम ट्रांसपोर्टेशन के लिए जाएंगे या फिर ऑन साइट जो है रेडीमिक्स प्लांट एस्टेब्लिश करेंगे. ठीक है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि ऑप्शन कौन सा चूज करें. इट इज वेरा एज पर योर साइट लोकेशन, योर प्लांट लोकेशन और एंड योर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट. कभी कभार क्या होता है, रीजन टू रीजन जो है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वेरा करता है. ठीक है, मान लीजिए गुजरात में आप एक किलोमीटर का, मान लीजिए सपोज आप वो 50 rupees लेता है सपोज ट्रांसपोर्टेशन का, तो दूसरे रीजन में मे बी ऐसा हो सकता है कि 70 rupees ले, तब आपको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है ध्यान में रखना होता है. ओके, कॉस्ट कंक्रीट प्लांट को मतलब एस्टेब्लिश करना है या फिर ट्रांसपोर्टेशन करके लेके आना है. ठीक है, और ट्रक्स का जो रेंट होता है, ठीक है, ड्राइवर की सैलरी होते है, वो भी आपको काउंट करनी पड़ेगी. सेकंड, इट इज हेल्प ग्रेटर एलिमेंट ऑफ ऑटोमेशन. से एक कंक्रीट मिक्स जो है, एक आप खुद से हैंड मिक्सिंग बना सकते हैं. ठीक है, हाथ से जो मतलब आपने सीमेंट का प्रोपोर्शन, फाइन एग्रीगेट का प्रोपोर्शन, वाटर का प्रोपोर्शन अपने हाथ से खुद डालते हो, ठीक है, और आप ऑटोमेशन की तरफ जाते हो, तब दोनों में से जो है प्रिसाइज जो है किसमें मिलेगा? ऑटोमेशन में मिलेगा, राइट. सो एक्यूरेट मिक्सिंग इज डन बाय द रेडीमिक्स कंक्रीट प्लांट. एक्यूरेट 1:2:3 हो तो 1:2:3 तुमने मिले, वेल इन केस ऑफ हैंड मिक्सिंग
it is sometimes it will happen that you are not getting the required ratio of the concrete mix. So these are the uses of the concrete mix plant. Okay, so just draw this figure और यू कैन टेक ए स्क्रीनशॉट. आपको ड्रॉ करनी है तो सबसे पहले ये हार्ड पार्ट आपको ड्रॉ करना है, ठीक है? उसके बाद आप जो है बाकी के सारे जो रिपेयर है मेंटेनेंस वर्क है वो आपको ड्रॉ करना है, ठीक है? ड्रॉ कर दीजिए. अब जो आपका एंडोमेन नंबर भी लिख दीजिए, ठीक है? और रेंडमली मैं किसी को भी पूछूंगा कि आप मुझे बताइए आर एम सी प्लांट का लेआउट आपने जो ड्रॉ किया है वो सेंड कीजिए. इफ यू फेल टू सेंड the unit number is 7 is ready for you, it's waiting for writing. Okay, punishment is there. Okay, to aap sabhi ko ye draw karna hai. Aap apne hisab se bhi bana sakte ho, aisa koi necessary nahi hai ki silos jo hai wo upar ki side hi rahega. Apne hisab se set kar sakte hain. Entry exit aap pehle add kijiye, uske baad silos arrange kar dijiye, uske baad mixture. और ये क्वालिटी स्टोरिंग टिकट की जगह आपको क्या करना है कि कंट्रोल केबिन भी लिख सकते हो. Just mention yes if you have completed this, right? Take your screenshot so I can go back to the meetings meeting tab and I can understand the which student have completed the work. Take a screenshot and try to draw in your notebook. Just mention yes in the chat box so that I can show your work in the WhatsApp. As you are completing, you just send me on your WhatsApp. I'm online. So that is the point. Just mention yes so I can understand. Koi doubt hoy to apan sam puchhi sakho while you are drawing the figure.
Khushai, just send me your work on your WhatsApp. Okay, sir. Santos. Yes, sir. Yes. Why are you late so much? Sir, what maximum 5 times just I leave karke join ho raha hai, wo network issue hai sir. Acha. Ye 10 log 39 mein sir join kiye the hum first time. Mm-hmm. Mention yes, so I can just check it. Yes, Parmar, send me your work. Yes, Parmar. Yes, sir. Anand Joshi, send me your work. Sir, mok le dito kya rono? Acha. Okay, so Sumit Adroja has also sent. Okay, so you can draw it in your manner also. Okay, it is not compulsory to draw as it is in the slide. Yes, this Kusai, just draw this figure in the landscape mode, not in portrait mode. Okay, sir. Okay, try to use the draw kare na moklu ke. ના એટલા ઠીક છે. મનન, યસ સર. છેલ્લા પેજે ક્યાં ડ્રો કર્યું છે? આમાં મને કશું દેખાતું નથી, શું લઈ રહ્યું છે? હા, જરા બુક લઈ લો એવું હોય તો નવી. હા, ચલો. આ પવનકુમાર શાહ, વેરી નાઇસ. ઓકે, ગુડ. ચલો, બીજો કોઈ જેને કમ્પ્લીટ થઈ ગયું છે સેન્ડ કરતા જ રહેજો. હા, યસ પરમાર પ્રમોટ, વેરી નાઇસ. સો મેજોરિટી યુ નીડ ટુ રિમેમ્બર ઇન સચ અ મેનર દેટ યુ કેન ઇઝીલી રાઇટ અ ડિસ્ક્રિપ્શન અબાઉટ ધીસ લેઆઉટ. ઓકે, સો આઈ કેન આસ્ક ઇન દેટ મેનર ઓલ્સો. સો એક્સપ્લેન ધ સ્ટેપ વાઇઝ પ્રોસિજર ટુ સ્ટેપ વાઇઝ પ્રોસિજર ફોર રેડીમિક્સ કોન્ક્રીટ પ્લાન્ટ. Okay, so you can write down that menu also. And meanwhile, if you have seen your timetable, okay, for that is for the next week.
we have a test for the surveying subject. Okay, so that I will inform you syllabus and all the points, right? Okay, Abhay, very nice. Aniket Undar, just mention the name of that figure is very important, because when this figure is, this chart is shown by somebody as a third party, it is not look like that. What is this? What I can see, what is the name of this figure? So mention the name, Aniket, at the bottom. Yes, sir. Keval Dave. Same. Just write down the name of the figure, everybody. Otherwise, what if I can remove a name from your election card? It look like that. Okay, very nice. Kevin Parmar, done. So if you have any kind of doubt, you can ask me. Otherwise, you can leave. And try to mentally try to prepare for the mid-semester 2 exam also. Right? Okay, so you can leave now. And if you have any doubt, I have here for 2 more minutes. Rashid Chawla, very nice. Just mention the name, Rashid. Okay, anybody else? Ankit Kumar Mishra. Nice work. Keval Dave. Okay. Anybody else? Any doubt? Sir, Maligan complete. Maligan. Okay. Any doubt, hoy? Someone puts you so, otherwise you can leave. And write down your roll number in the chat box. Okay. If you forget. Umesh Kumar, Ankit Kumar Mishra, Kripal Singh Jala. Any doubt? No, sir, no. Okay, so you can leave and join the another lecture. Okay. Second lecture. Deepak Kumar Chaudhary, Rutvik Vaja. And Ankit Kumar Mishra. Sir, thank you, sir. Bas maiklu chhe tamne. Haha, you can leave. Okay, sir. Ankit Kumar Mishra. सर हेलो आप बताइए हाँ बताइए सर बोल रहे हैं कि सर थोड़ा मेरा तबियत खराब है तो सर थोड़ा टाइम चाहिए लिखने के लिए पीपीटी हाँ तो कितना टाइम चाहिए आप बताइए 30 अक्टूबर के सर पहले भेज देंगे सर अरे 30 अक्टूबर तो आपका मिड सेमेस्टर एग्जाम आ जाएगा सर तो अभी जैसे आप ट्राई करना हाँ कोई टाइम लिमिट नहीं है आप जो है ट्राई करना जैसे कम्प्लीट हो जाए मुझे लिख के दे देना ठीक है 30 अक्टूबर से पहले तो भेज ही देना यस सर